मुर्गी और मुर्गी के बच्चे भूख के कारण उदास बैठे हैं। तभी वे खाना की तलाश में निकल जाते हैं, लेकिन दूर दूर तक बस बंजर जमीन होती है। फिर मुर्गी और उसके बच्चे शहर चले जाते हैं और सड़क के किनारे बैठकर भीख मांगने लगते हैं, लेकिन कोई भी खाने को नहीं देता है। इसलिए मुर्गी अपने बच्चों को भूखा देखकर रोने लगती है। तभी एक भला इंसान मुर्गी को कुछ पैसे देता है। अब मुर्गी और उसके बच्चे एक समोसे के दुकान से समोसा लेते हैं और फिर एक शांत जगह पर बैठकर समोसा खाने लगते हैं। फिर भी मुर्गी रोने लगती है क्योंकि किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।